हाय फ्रेंड्स, आज हमारे पास आई है Hyundai i20। इसमें कस्टमर जी का कंप्लेन है कि जैसे वो इंजन स्टार्ट करते हैं तो इंजन की तरफ से नॉइज़ आता है। तो मैं कार स्टार्ट करके वो नॉइज़ सुनाता हूँ आप लोगों को। कार हुई स्टार्ट। अब हम इंजन की तरफ से चलते हैं आवाज़ सुनने के लिए। जैसा कि सुन सकते हो आप लोग, किस तरीके से आवाज़ आ रहा है घूं करके। अब मैं सबसे पहले बेल्ट निकालता हूँ, उसके बाद ये आवाज़ सुनते हैं काय का आवाज़ आ रहा है। बेल्ट पे पानी डालने से भी आवाज़ बंद नहीं हो रहा है। अभी आप लोग सुन सकते हो। बेल्ट निकाल के मैंने कार को स्टार्ट किया है। कार मेरी स्टार्ट है पर अभी आवाज़ नहीं आ रहा है। ये रहा इसका बेल्ट का कंडीशन। ये फटा हुआ है हल्का हल्का साइड से, क्योंकि ये फटा हुआ है, देख सकते हो आप लोग। जैसा कि आप लोग देख सकते हो, एसी का जो क्लच पुल्ली है उसका आवाज़ था। इसके लिए हम लोगों ने क्लच पुल्ली खोल के बाहर निकाला है। घुमाइए ज़रा ज़ोर से। हाँ, इसमें आवाज़ आ रहा है। इतनी स्पीड में इतना आवाज़ आ रहा है तो कार के अंदर जब बेल्ट का लोड रहेगा तो कितना आवाज़ आएगा। ये देखिए क्या क्या खोलना पड़ा है। ये ऊपर का जैसा कि आप लोग देख सकते हो, न्यू अल्टरनेटर बेल्ट मैंने डाल दिया है और क्लच असेंबली रिप्लेस कर दिया है। ब्रांड न्यू क्लच असेंबली डाला है। अब कार को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करके देखते हैं इसमें नॉइज़ आता है क्या पहले जैसा। कार को मैंने स्टार्ट कर दिया है, सुन सकते हो आप लोग। क्लियरली आवाज़ आ रहा है, साउंडलेस है। पहले वाला आवाज़ बंद हो चुका है। एसी मैंने डाल रखा है। अब जो पार्ट रिप्लेस किया वो मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। ये एसी क्लच पुल्ली है, जो इसमें एक ये बेरिंग आता है, वो बेरिंग टूट गया है। इसी वजह से रफनेस का आवाज़ आ रहा था। ये मैंने रिप्लेस किया है और ये बेल्ट मैंने रिप्लेस किया है। कार मेरी अभी भी स्टार्ट है। आवाज़ सुन सकते हैं आप लोग, स्मूथ है। एसी भी चालू है। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।